जी जनाब, सारा सामान हमने जो कि वहाँ पर सहरी करनी है उसका सामान हमने सारा पीछे डिग्गी में फिक्स कर दिया है जिस तरह। हाँ, लोड कर दिया बहुत मुश्किल से। हाँ, बट जो है अभी जो है हो गया है। अब वहाँ जाके देखेंगे इसको निकालना कैसे, फिक्स कैसे करना है। तो आप एंजॉय करें अभी। मुलाकात फिर नहीं होगी, ऐसे बादल तो फिर भी आएंगे, ऐसी बरसात फिर नहीं होगी। क्या बात मारू हथियार दे शिकारी अंदरे धरती पे सुट देने पहाड़ियां और सिर युद्धों लंगड़े फलाई करके कुचिया रे। अभी हमने जो है वो आग का क्या कहते हैं उसे, वो बारबेक्यू के लिए जो हमने बड़ी मुश्किल से जो है वो स्टार्ट की है, क्योंकि यहाँ पर अलाउ नहीं है। तो हम खोपचे में सब कर रहे हैं। हाँ, और सिमड़ी में निकल रहे हैं। तो अलाउ नहीं है क्योंकि इन्होंने लिखा हुआ था कि CCTV और लगा हुआ है यहाँ पे। तो बट ये है कि हमारा प्लान था, हम वापस नहीं जा सकते, हमें कुछ ना कुछ करना ही है। तो अभी ये हमारा बॉनफायर स्टार्ट, ये मतलब बारबेक्यू स्टार्ट हो रहा है। उसके बराबर में हम डाला है बॉनफायर भी लगाएंगे। उसके बराबर में बॉनफायर लगाएंगे और 5 बजे तक इंशाल्लाह सूरत हाल लगा के ठक ठक निकलेंगे। तो अभी देखते रहें और क्या करेंगे आपको दिखाएंगे। तो चलेंगे। तो गाइस हमारे पास चिमटा बिल्कुल नहीं है, चिमटा भूल गए यार। चिमटा भूल गए हम। तो बस जो है बस उसी से गुजारा कर रहे हैं। तो ये देखें, ये हमारे माजिद भाई हैं, फ़ोटो सेशन चालू है। ये देखें, ये शराज साहब जो कि बहुत ही शौकीन हैं तस्वीर के। और ये व्यू चेक करें ना आप, बस व्यू चेक करें बस आप। तो जनाब अभी हमने ये गैदरिंग लगा ली है, एक तरह की यूँ कह लें कि शायराना गुफ्तगू। ये हमारे एक थोड़े से बारबेक्यू के पार्ट का हिस्सा थी। तो एक एक करके सब एक एक दो दो मिसरे सुनाएंगे। तो आती किसी को भी नहीं है, लेकिन ये है कि कोशिश करेंगे कहीं ना कहीं से निकाल के कुछ ना कुछ सुनाएं। तो हमारा जो आज की गज़ल का जो पहला शेर है जो हम सुनाने लगे हैं, वो बहुत ही खूबसूरत शेर है। वो मालूम नहीं किसका है, लेकिन बहुत खूबसूरत है। समझ रहे हैं? तो शेर शुरू होता है यूं, सुना है वो रातों को जागता है, उसे कहना सोते हम भी नहीं हैं। क्या बात है, क्या बात है। सुना है वो चुपचाप, सुना है कि वो छुप छुप के रोता है, छुप छुप के रोता है जनाब। तो उसे कहना सोते हंसते हम भी नहीं हैं। माजरत के साथ, हम शायर नहीं है, लेकिन अल्फाज की गलती हो सकती है। तो उसे कहना कि हम हंसते हम भी नहीं हैं। सुना है वो मुझे बहुत याद करता है, उसे कहना भूले हम भी नहीं हैं। सुना है वो वफा का दावा करता है, उसे कहना बेवफा हम भी नहीं हैं। ओहो, क्या कहने हैं। बस जरा खान महफिल ही लूट लिया आपने। बस अब जो है वो अगला शेर माजिद की तरफ माजिद साहब को सुनाएंगे। तो जरा हम ढूंढते हैं। मेरे को एक याद है वैसे ना, मैं किसी एक खास लड़की के लिए कहीं से गूगल पे सर्च किया था ये ना। ओहो माशाल्लाह, किसी खास के लिए है। बहुत खास के लिए भाई। तो स्टार्ट ऐसे है कि काश कोई खुशियों की दुकान होती, काश कोई खुशियों की दुकान होती और मुझे उसकी पहचान होती, तो ले आता हर खुशी तुम्हारे लिए, भले उसके बदले मेरी जान क्यों। यार ये तो बहुत हैवी लाइन है। इस आग में कूद जाए क्या।
तो जनाब अभी जो शम्मा महफिल हैं वो शराज साहब हैं, तो शराज साहब कुछ शेर पढ़ेंगे। ये मेरा सबसे फेवरेट शेर है जी। तो शेर कुछ इस तरह है कि अगर सब कुछ मिल जाएगा ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे? किसकी करोगे? क्या बात है, क्या किसकी भाई? असल में शराज साहब कुछ जो हैं वो ज़्यादा ही जो है वो महबूब के साथ अटैच हैं, तो वो बड़ा मुतासिर हैं, तो इस तरह की गज़लें अक्सर भेजते हैं हमें। तो जी शराज साहब दोबारा। तो कंप्लीट करते हैं। वो था कि अगर सब कुछ मिल जाएगा ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे? कुछ अधूरी ख्वाहिशें तो ज़िंदगी जीने का मजा। हाय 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 हाय, क्या बात है जी, क्या बात है शराज साहब। माशा शराज साहब ये मुझे लग रहा है कि ये शेर आपने किसी एक यूँ कह लें कि ड्रामा सीरीज था कहीं, कहाँ की? ये कपिल शर्मा के शो में अच्छा, अच्छा। शाहिद कपूर को एक लड़की ने कहा था। अच्छा अच्छा अच्छा। तो उन्हें भी बहुत पसंद आया था शायद। शेर है ही कुछ इस तरह का, हाँ हाँ। तभी हमने भी कहा ये हमारा फेवरेट शेर है। ओए वैसे तो होए बहुत है लेकिन ये बहुत दिल को छूने छूने वाला शेर छूने है। वाला शेर है। एकदम पास से निकला। पास से निकलता है ऐसे तो- तीसरे में। तीसरे में तो अच्छा अब बारी जो है ना वो जी ये क्या नाम है हमारे लेजेंड अदनान साहब की है, तो जरा वन एंड ओनली अदनान साहब। ओहो देखिए, रुक जाए कुछ ऐसा याद तो था नहीं खास, और ये किसी खास के लिए है भी नहीं वैसे। हाँ। ये जनरल है, बस कुछ फ्लैशबैक में चले गए थे तो बस ये कहने लगे, अर्ज किया है। जी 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 अब करिए, भूल गए। आपके साथ अर्ज करिए। नहीं रुके। हाँ हाँ जी जी, बस देख ये थोड़ा सा कट करें बीच में। हाँ कोई नहीं जाने दें, जाने का ये नेचुरल आएगा। जी जी जी, अर्ज किया है, करते हैं मेरे कामियों का तस्करा इस तरह। जी, करते क्या कहें? हैं मेरी कामियों का तस्करा इस तरह, लोग अपने अमाल में फरिश्ते हो जैसे। हाय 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 हाय। ये बेहतरीन। चल रहा है। क्या बात है। रमजान करीम। रमजान की मुनासिबत से भी ये शेर का है। ओहो। ज़बरदस्त है। और वो सुनाए ना। एक और सुनाना चाह रहे हैं? जी जी, वो वाला बिल्कुल बिल्कुल शाह साहब, ये हमारे खान साहब आपकी फरमाइश पर, जी बिल्कुल खास फरमाइश पर। लगा कर आग शहर को ये बादशाह ने कहा। हाय हाय हाय। शरा साहब तवज्जो तवज्जो दे, चाहिए। तवज्जो आपको जी, तवज्जो। तवज्जो। लगाकर आग शहर को ये बादशाह ने कहा, उठा है आज दिल में तमाशे का शौक बहुत। हाय हाय। क्या बात है? झुका कर सर सभी शापरस्त बोल उठे, हुजूर का शौक सलामत रहे शहर और है क्या बहुत। बात है, क्या बात? क्या बात है, क्या बात है जी जनाब। तो अब जी गाइस, तो वी आर मूविंग टुवर्ड्स द रैप अप। सो बस आग हमारी बिल्कुल अभी, जब ये आग ख़त्म होगी तो हम बस अपने घरों को निकलेंगे। तो शराज साहब कैसा दिन था आज का? बहुत अच्छा दिन था, बहुत मज़ा आया, बहुत आया। अच्छा टाइम स्पेंड हुआ आप लोगों के साथ। और यूँ कह लें कि ये हमारा फर्स्ट बारबेक्यू था, ये वो भी बीच पे, बारबेक्यू ऑन द बीच। ऑन द बीच, बारबेक्यू ऑन द बीच। सही कह रहे हैं। ये रेड बुल भी देखें, गिव विंग्स अब दे देगी मुझे वो। तो अदनान भाई भी हमारे साथ हैं। तो अदनान साहब अदाएँ आप ज़रा, इन्होंने बहुत ज़्यादा चिकन जो है ड्रम स्टिक्स ले लिए थे, मुझे लगता है वो भी घर में कल दोबारा इस्तेमाल होंगे। तो बस ये बिल्कुल बिल्कुल, तो देखें, भाई साहब अब आप, ट्राई कर हाँ, लेंगे। तो भाई साहब आप भी बताएं ज़रा हाँ अपना कुछ। बताएं ना। बेहतरीन। बेहतरीन चलें जी, ओके जी, मिलते हैं आप लोगों को। तो गाइस सारी चीज़ें हो गई हैं, रैप अप हमने पहले कर दिया था, तो बस अभी ऑलमोस्ट 4:30 हो गए हैं सुबह के, तो बस हम निकलने लगे अभी। तो ये हमने आज जो चीज़ें शूट की हैं, तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएंगी, और इसी तरह हम आप लोगों के लिए न्यू एडवेंचर लाते रहेंगे। और अभी नेक्स्ट एडवेंचर के लिए आप वेट करें, वो भी बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। सो थैंक यू सो मच, keep watching and subscribe our channel. So that's all. Hit the bell icon. Hit the bell icon for the more updates, and stay tuned with us. Thank you so much. Bye Do bye. like, comment and subscribe.